क्रेपिटेशंस या क्रैकल्स। क्रैकल्स आते हैं जब हवा की थैलियों के अंदर कोई फ्लूइड आ जाता है। वो पानी हो सकता है, जैसा कि बहुत से बच्चों में हार्ट फेलियर्स के साथ जो किसी इन्फेक्शन की वजह से हो सकते हैं, या बच्चों में पैदाइशी दिल के नुक्स की वजह से एक आवाज, वो एक क्लिकिंग साउंड होती है जिस वो वालिदैन को पता नहीं चलती, वो डॉक्टर ही असेस करता है। पीडियाट्रिशियन उसकी छाती को सुनेगा, उसको वो आवाज सुनाई देगी। तो जिन बच्चों में क्रेपिटेशन या क्रैकल्स आते हैं उनकी एवेल्युएशन कराना या उनको असेस कराना या अंडरलाइंग निमोनिया को, दिल के मसले को, हार्ट के फेल होने को ट्रीट कराना जरूरी होता है।